तो हाँ वो 4 हो गया, तो 5 इसको जो है 5 अब तलीन बलगम के ये आकर मुनफिस बलगम का भी काम करती है जंजीर, और मुलय्यिन बलगम का भी काम करती है, दोनों काम करती है, दोनों तलीन भी पैदा करती है, बाहर भी निकलती है, दोनों फंक्शन है इसके। तो उस लिहाज से आप इसको जो है क्या करना है, ये अंजीर को देखिए यही इस्तेमाल, वही तो बोल रहा हूँ, यही तो हिकमत है। एक ही चीज को हम कैसे कैसे इस्तेमाल करते हैं, यही तो हिकमत है। एक टाइम में एक चीज पैदा होती है, एक फंक्शन हम देखते हैं, एक मरीज को हम देंगे, एक बीमारी में देंगे, यही तो हिकमत है। एक दवा को हम कई चीजों में इस्तेमाल करेंगे, कई अमराज में इस्तेमाल करेंगे, यही तो हिकमत है। तो आप इसको जो है पानी में उबाल लेंगे, 4 नंबर या 3 नंबर को पानी में उबाल लेंगे, या तो ग्राम के हिसाब से 20 से 25 ग्राम, 20 से 25 ग्राम अंजीर को पानी में उबाल लेंगे। अगर हो सकता है आपको इसके साथ इसके पत्ते भी मिल जाएं तो और फायदा होगा। इसके पत्ते ज्यादा मुअस्सिर इस लिहाज से, तलीन के लिहाज से, मुलय्यिन के लिहाज से, बलगम के लिहाज से, ये इसके पत्ते मुफीद हैं। अगर सूखे हुए पत्ते मिल गए तो उसको आप पानी में साथ मिलाकर उबाल लीजिए, और साथ में इसको पेस्ट बना लीजिए, मिक्सी में मार के पेस्ट, दोनों को मिलाकर पेस्ट बना लीजिए। बनाकर खाने के 1 घंटे के बाद दिन में 10 ग्राम या मैक्सिमम 20 ग्राम 3 बार खाने के बाद आप दीजिए। बेहतरीन मुनफिस बलगम है, मुलय्यिन बलगम। आप देखेंगे उसके बाद उनका जो है सीना भी जो है एकदम हल्का हो जाएगा, और मरीज जो है एकदम फराहत बख्श, मतलब फराहत जो है उसको महसूस होगी, और जो वो जो खांसी का दौरा था वो कम हो जाएगा, जो बलगम उसके जो निकलता था वो एकदम कंप्लीटली रिलीफ हो जाएगा। तो उसके बाद नुस्खा नंबर 6